वर्षों से खगोल वैज्ञानिक यह पता लगाने में जुटे हैं कि आखिर ब्रह्मांड में दूसरी धरती है क्या। इस संदर्भ में वैज्ञानिकों ने ब्रह्मांड में कई अंतरिक्षयान भेज चुके हैं। इस बार वैज्ञानिकों ने बड़ी सफलता मिलने का दावा किया है। खगोल वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि पृथ्वी के अलावा सौरमंडल के बाहर दूसरे ग्रहों पर भी पानी के इसके प्रमुख घटक होने की पूरी संभावना है। ये ग्रह पृथ्वी के आकार से 2-4 गुना बड़े हैं, ऐसा एक नए शोध में सामने आया है। इसका संबंध हमारे आकाशगंगा में जुड़े जीवन से हो सकता है। इसी के साथ स्वागत है आपका आज के इस नए एपिसोड में। मेरा नाम है अंकित और आप देख रहे हैं डेप्थ ऑफ साइंस। तो चलिए जानते हैं आज इसी के बारे में। एक्सोप्लैनेट में पूर्व में भी पानी की मौजूदगी होने की बात सामने आती रही है, लेकिन इस शोध के जरिए यह निष्कर्ष निकाला गया है कि हमारे सौरमंडल के बाहर जल वाले ग्रह होना सामान्य है। इस शोध को गोल्डस्मिथ सम्मेलन में बोस्टन मैसाचुसेट्स में प्रस्तुत किया गया। नया शोध एक्सोप्लैनेट केपलर स्पेस टेलीस्कोप व गेइया मिशन के डेटा पर आधारित है। इसमें संकेत मिलता है कि बहुत से ज्ञात ग्रहों पर 50% तक पानी हो सकता है, जो कि पृथ्वी के जल की मात्रा से 0.02% वजन से ज़्यादा हो सकता है। हार्वर्ड विश्वविद्यालय के प्रमुख शोधकर्ता ली जेंग ने कहा, यह हैरान करने वाली बात है कि वहाँ इतना सारा पानी है। वैज्ञानिकों ने पाया है अब तक 4000 ऐसे एक्सोप्लैनेट खोजे गए हैं। इस शोध के लिए वैज्ञानिकों ने गेइया उपग्रह से एक्सोप्लैनेट के मास मापन व हाल के त्रिज्या मापन का विश्लेषण करने के बाद एक्सोप्लैनेट्स की आंतरिक संरचनाओं के लिए एक मॉडल विकसित किया। आपको मालूम हो कि पृथ्वी के उपग्रह चंद्रमा और मंगल पर भेजे गए यान के जरिए वहाँ की मिट्टी का अध्ययन किया गया है, जिसमें पाया गया है कि वहाँ पानी और हवा नहीं है। इस वजह से वहाँ जीवन संभव नहीं है। अब वैज्ञानिकों ने एक बार फिर से दूसरे ग्रहों पर जल होने का दावा किया है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, और साइंस से संबंधित ऐसी ही रिसर्च की जानकारी के लिए हमारे चैनल डेप्थ ऑफ साइंस से जुड़े रहें। मैं मिलता हूँ आपके लिए हमारी अगली वीडियो में। तब तक के लिए बी साइंटिफिक, बी मेजर एंड बी क्यूरियस। गुड बाय गाइज़।